پیدا کا، لیکن ہلدی کی جس سے ہلدی کا استعمال ہوتا تھا وہ ہلدی سے ہارمون فلپ کر جاتا تھا اور درد مٹ جاتا تھا. تو ہلدی میں وہ پاور ہے، آج اسی پاور کا استعمال ایکسٹریکٹ کے روپ میں کیا گیا، لایا گیا. یہ ہمارا کرپور نمبر ون اس امن داس جو کمپنی کی ہم چرچا کر رہے ہیں، اس امن داس نے ایک ایسا چیز بنا کے دیا ہے آپ کو، ہم کو، کسی کو بھی کینسر سے بچنے کا پورا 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 طاقت بھر دیا ہے، جس سے آپ نیروگ ہو سکتے ہیں، ایون جو بیمار ہے اس کو بھی آپ ریکور کر سکتے ہیں. دیکھا گیا ہے، ہم چلا کے دیکھے ہیں، پرمان سدھ کیے ہیں، اس کے بعد آپ کے بیچ آئے ہیں. کچھ اس میں ایسے گن ہے جس کو ایسے بھی سدھ کر کے بتا سکتے ہیں. اس کا دوسرا پروڈکٹ اس کمپنی نے بنائی جس کا نام ریزومی ہے. ریزومی ایک چمتکاری پروڈکٹ ہے اس کمپنی کا، جس کو لوگ ابھی سنجیونی بوٹی کے نام سے جانتے ہیں. اس میں کتنا چمتکار ہے، ہم لوگ جہاں جہاں بھی چلائے میں کہیں یہ سب یہ نہیں میں نے ہم لوگ کلیئر کر پائے کہ اتنا ہی تک ہی کام کرتا ہے، جہاں جیسا لگایا تھا وہ ویسے ہی کام کرتا ہے. یہ بنتا ہے گائے کے گھی سے، سب آپ کے پاس چیز ہے اسی سے بنا ہے، اس کو اور کسی کسی طرح سے بنا کے اس کو ایک میڈیسن روپ میں، میڈیسن پروپرٹیز کے روپ میں بنایا گیا، جو ایک نزل ڈراپ ہے، ماتر ناک میں ڈالا جاتا ہے، ناک کے مادھیم سے، نزل ڈراپ کے مادھیم سے، یہ سانس کے مادھیم سے شریر میں جاتا ہے، پورے نس ناڑی پر جا کے، اور اتنا اپنا اتنا بڑھیا ورک دکھاتا ہے کہ جو بھی مہیلا جو بھی پرش مائگرین سے پریشان چل رہے ہوں، چاہے وہ 10 سال کا کیوں نہیں ہو، جن کو دوا کھاتے کھاتے سمے بیت گیا نگاہ نہیں ملا، وہ دوا کھاتے آرام ہوتا ہے، پھر کھاتے پھر آرام ہوتا ہے، اسی سے سمے گزارنے کا کام کیے، آج ریزومی ان کو اس سے ندان دکھاتا ہے، ندان کا ایک ذریعہ ملا، چاہے وہ تھائرائڈ کا مریض ہو، نس ناڑی کا جو بھی کیسز بنتا ہے اس کا ہو، پیرالائز کا کیس ہو، میں نے ایسے اسادھ بیماری کا نام آتا ہے جس کا علاج نہیں ہے، اسی کے لیے یہ پروڈکٹ کام کر رہی ہے، یہ چمتکار ہے. اسی طرح بہت سارے اس کو استعمال کرنے سے پتا چلے گا کہ کہاں کہاں کام کرتا ہے. میں اس بات بتا دوں کہ کبھی کڑے کڑے ہمارے جو آس پاس رہنے والے ویکتی وہ دیکھے ہوں گے، کم سے کم میں لگ بھگ 7 سے 8 سال چشمے پہ کام کیا، کہ کچھ لکھنا پڑتا تھا یا اسکرین دیکھنا پڑتا تھا تو میں چشمہ لگا کے ہی کام کرتا تھا، چھوٹا اکثر نہیں پتا چلتا تھا، چرچرا چرچرا. کیا ہوا کہ پروڈکٹ پہلے کوئی آتا ہے ہم لوگ کے پاس، ہم لوگ بتانے سے پہلے اس کو استعمال کرتے ہیں، چاہیے ایک ایک پروڈکٹ سب کھول دیتے ہیں، کھول کے پہلے اس کو اپنے استعمال کرتے ہیں، پہلے بڑا کنفیڈینس جگے گا کہ کہاں کہاں کام کیا، تبھی ہم کسی کو بتا سکتے ہیں. اور اسی درمیان میں جو پروڈکٹ آئی تھی اس کو ہم نے پہلے اپنے سے شروع کیا، انورت لگتے گئے، قریب قریب ایک مہینے کے بعد اچانک ایک دن ایسا ہوا کہ شام کا ٹائم تھا، بھیڑ بھاڑ جایا تھا، میں چشمہ لگانا بھول گیا کام کے بس میں، اور کام کرتے گیا، 8 بجے رات تک کام کیا. اس دن ہم کو کوئی انوبھو کچھ نہیں ہوا، کل ہو کے پھر، پرسوں ہو کے پھر، 3-4 دن جب ایسا ہوا تو چشمہ نہیں لگا، تو ہم کو فیلنگ ہوا کہ ہم کو ایسے دکھائی پڑا اسے چشمہ نہیں لگا رہا. میں ایک آدھ ساتھی سے پوچھ لیا کہ ایک چیز آپ کو جانی ہے، لوگوں نے بولا کہ بتائیے ہم کہ یہ آپ میرے اوپر کبھی دھیان دیے، تو لوگوں کو تو اتنا یہ نہیں رہتا کہ کیا کریں نہیں کر رہے. ہم نے کہا کہ پہلے آپ آتے ہوں گے تب اس کو دیکھے ہوں گے کہ بنا چشمہ کا کوئی کام نہیں کرا تھا، ابھی 5 سال سے چشمہ نہیں لگا رہے ہیں، آپ اس پر دھیان دیے. ایک وکیل صاحب بڑا کس کے ہنسے، پہلے یہ بات آپ صحیح کرے کہ صحیح میں دیکھ رہے تھے کہ آپ کا چشمہ ٹیبل پر ہنس میں رکھا ہوا ہے، لیکن اب کئی دن سے چشمہ نہیں لگا رہا، جبکہ اس میں روشنی کی کوئی ذکر نہیں ہے. میں یوں ہی استعمال کر رہا تھا اپنے نس ناڑی کو مضبوط کرنے کے لیے، نروس سسٹم کو مضبوط کرنے کے لیے، اپنے میموری پاور کو مضبوط کرنے کے لیے، جب وہاں رزلٹ دیکھے تو ہم کو بھی عجیب و غریب لگا. اس کو کیا کہیں، کبھی سے بھی ہم نہیں کر سکتے ہیں کہ کس پر کام کرے گا نہیں کرے گا. اس طرح سے بہت سارے جگہوں پہ اس کا رزلٹ دیکھا گیا ہے اور ساتھ کیس پہ ملا. اس کے بعد آتے ہیں ایک سب سے بہت بیسٹ سسٹم جس کو ہم اگنور کرتے ہیں، پودا لگاتے بھی گھر میں تو اس کا استعمال نہیں کرتے ہیں، جس کو کہتے ہیں ایلوویرا. ایلوویرا کا سب پرجاتی کتنے ہوتے ہیں آپ لوگ بتا سکتے ہیں؟ ایلوویرا ایک پرجاتی کا نہیں ہے، اس کی کم سے کم
25 प्रजाति है। कौन सा एलोवेरा किस काम का है ये साइंटिस्ट जानता है, मैं भी उतना नहीं जानता हूं, लेकिन मैं इतना जानता हूं कि मुझको जो एलोवेरा दिया गया, मेरे पास जो अमलदास एलो अमृत लेके आई है, वाकई में ये अमृत है, ये अमृत का काम कर रहा है। यानी कि जहां जहां का रिजल्ट है, अब मैं क्या कहूं, अगर उसका फोन नंबर उपलब्ध है ही हमारे शॉपिंग पर है, आप उसे उठाकर पूछ सकते हैं कि अमलदास के प्रोडक्ट लेने के बाद आपको कैसा महसूस होता है। सारा का सारा रिजल्ट भरा पड़ा है, कहानी दिन भी गई कि साल भर में इतनी रिजल्ट है कि उसका हम कहां तक आपको बता सकते हैं, अगर आस पास में कहीं चलता होगा तो फिर बताएगा। इस एलो अमृत में कितनी पावर है, जो लोग कहते हैं कि एलोवेरा तो खाए थे हम, बाजार से लाए खाए, मेरा दर्द बढ़ गया। किसी ने कहा कि एलोवेरा हम खाए हमारा खांसी बढ़ गया, किसी ने कहा जब खाए तो हमारा सांस फूलने लगा, किसी ने कहा जब हम खाए तो हमारा सूजन बढ़ गया, किसी ने कहा जब खाते हमको पेट का दर्द शुरू हो गया। सारे निगेटिव जगहों पे, यानी कि आज भी मैं एलोवेरा उसको लिख के आ रहा हूं अभी जिसको ज्वाइंट पेन, कपड़ा कमरिस्ता ज्वाइंट पेन है। कुछ हमारे सभी साथी बैठते तो कहते हैं कि साहब एलोवेरा ठंडा होता है, आप ज्वाइंट किस में चलाते हैं? मैं सीधा जवाब देता हूं कि आम एलोवेरा से मेरा एलोवेरा अलग है, इसमें अश्वगंधा है जो ज्वाइंट पे काम करता है, इसमें पान दिया गया है जो क्लोरोफिल का काम करता है, और एलोवेरा में नहीं है जिसके वजह से वो ठंडा काम करता है। मैं इसको तुरंत अभी बताऊंगा, बता के जाऊंगा। हम जानकारी देना चाहते हैं कि आपके लिए कितना एसेंशियल है। इस तरह से आगे हम चलते हैं, तुलसी के बारे में हम कितना बता सकते हैं, तुलसी के बारे में हमसे ज्यादा आप लोग जरूर जानते होंगे। हर घर में पौधा होता है, तुलसी क्या है, एंटीबैक्टीरियल है। सबसे पहला गुण तुलसी घर में होने का क्या औचित है, तुलसी पूज्य है धार्मिक दृष्टिकोण से, और तुलसी उत्तम इसलिए है कि धरती पे सभी पौधों से ज्यादा उत्तम इसलिए है कि सबसे ज्यादा एंटीबायोटिक गुण है तो तुलसी में। उससे निकलने वाला जो गैस है, जिसको जो ऑक्सीजन उसे निकलता है, उससे इतनी बड़ी पावर है कि टीबी का कीड़ा भी मर जाता है, जबकि टीबी का कीड़ा आज एलोपैथ के बड़ा बड़ा टेबलेट खाने से भी नहीं मरता है। आप भी जानते हैं कितना दवा चलता है, 9-9 महीना का कोर्स बनता है, उसके बाद भी टीबी उसके शरीर से नहीं जाता है, जबकि पौधा में गुण है कि आप घर में लगा देते हैं तो घर भर को टीबी होने से बचा देगा। ये आप किसी से पूछ सकते हैं, चाहे आयुर्वेद का किताब पुस्तक उठा उठ के देख सकते हैं, आज उनके रिसर्चर से पूछ सकते हैं, ऋषि महात्मा ने रिसर्च किया उससे पूछ सकते हैं कि तुलसी में इतनी बड़ी गुण है। आज हम तुलसी का कोई जल्दी देते हैं क्या? बहुत होता है कि कहीं पौधा लगा देते हैं क्या पूजा करने के लिए, बस हो गया। तुलसी में इतनी बड़ी पावर है। आज लगभग जितने भी तुलसी चल रहे हैं, 4 से 5 तुलसी का इस्तेमाल किया गया है, लगभग 7 से 8 प्रजाति से ऊपर का तुलसी अपने यहाँ है, इसका नाम होली तुलसी है, पारा से मुक्त किया गया है, इतनी ज्यादा उसको प्रिस्क्रिप्ट किया गया है कि केवल एक्सट्रैक्ट ही एक्सट्रैक्ट आपके बॉडी में मन लेस मात्र भी कहीं आपको नुकसान नहीं करेगा। जितना भी कोलेस्ट्रॉल से लेके बैक्टीरिया से लेके सर्दी फ्लू खांसी जितने भी तरह का बीमारी बनता है, उस पर अजूबा रिजल्ट देता है। इस तरह से आपको बता दे कि इसके कड़ी में नोनी रस के बारे में आप जानते हैं, बहुत सारी कंपनी नोनी चला रखी है, इसलिए बहुत लोगों के दिमाग में चला गया है कि नोनी क्या होता है। नोनी एक एंजाइम है जिसका बोटेनिकल नाम कहा जाता है बोनिडा सिट्रोफोलिया। यह आयुर्वेद में आचर के नाम से जाना जाता है, हजारों वर्ष पहले इसकी चर्चा अपने आयुर्वेद में हुई। इसको विदेशी ने रिसर्च करके अपने पास ले जाने का प्रयास किया, जब साइंटिस्ट को ही पता चला कि ये ले जाके इसको महंगा कर देगा, इसको बैंड लगा के रोका, और ये समुद्री किनारे ज्यादा इसका पेड़ पौधा पाया जाता है। इसमें इसके एंजाइम में एक चीज पाया गया जिसको कहते हैं जीरोनाइन, और ये जीरोनाइन क्या होता है, कैंसर सेल का एंटीडोट दवा उसको कहिए, और सारे सेल का भोजन होता है, इसको कहते हैं प्रतिरोधक क्षमता। जब वो शरीर में जाता है
तो उसको जैसे आप शरीर में डालते हैं सलाइवा के माध्यम से हो या पानी के माध्यम से हो, मोलिक्यूल लेकर सबसे पहले आपके सेल पे जाता है। सेल पे जाने के बाद में जैसे ही सेल पे जाता है, सेल के मुंह में पड़ता है, सेल को भोजन मिलता है, वो जग जाता है सोया हुआ सेल। बॉडी में एक बार एक्टिवेट होता है जो आपको ऊर्जा देने का काम करता है। जब प्रतिरोधक क्षमता बनता है तो खुद वो बीमारी से लड़ना शुरू करता है, जिसको कहा जाए उदाहरण के रूप में तो आपके बॉडी में कॉक्स वन और कॉक्स टू दो काम करता है। कॉक्स वन अगर अच्छा काम आपके लिए करता है, यानी कि अखाड़ा का दो पहलवान दोनों फाइट करता है, लड़ता है, तो कोई ना कोई धराशायी होगा, चाहे वह स्वस्थ काम करता है, अच्छा काम करता है, वो अगर कमजोर पड़ता है तो वो गिरेगा, दुश्मन हावी होगा। नहीं तो अगर कॉक्स टू बुरा काम करता है, अगर वो कमजोर पड़ेगा, आपका ये मजबूत होता है तो वो गिरेगा। यानी कि ये नोड़ी कौन काम करता है, इसको बढ़िया से समझ लें कि जैसे ही ये अंदर में जाता है प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, यानी लड़ने की क्षमता को बढ़ा देता है। जब लड़ने की क्षमता बढ़ जाती है तो कॉक्स टू को मार के गिरा देता है और कैंसर भाई से पीछे हो जाता है, कैंसर से आप मुक्त हो जाते हैं। यही है कैंसर का इलाज और यही है कैंसर का बीमारी। हम नहीं जानते हैं जिस वजह से क्या करते हैं कि लाखों लाख कई लाख भी खर्च कर देते हैं, फिर भी बीमारी को रिकवर नहीं करते हैं और अंत में बीमारी भी मरता है, मैं भी परेशान हो जाता हूं। आज जो खान पान का दशा बिगड़ा हुआ है, जो हमारा रहन सहन बिगड़ा हुआ है, जिस वजह से कब कैंसर लग जाएगा, कब टीबी होगा, कब क्या होगा, कोई नहीं जानता है। इंसान कब किस उम्र में हो जाएगा ये भी पता नहीं है। अगर इतना पता नहीं है तो चलिए चलेगा, लेकिन अगर हम उस नोनी का इस्तेमाल पर डे अगर यूज करते हैं तो कम से कम ये तो दिमाग से हट जाएगी कि हमारे अंदर कैंसर हो सकता है। हमारे अंदर कैंसर नहीं होगा इसकी गारंटी तो हो जाएगी। एक डोज करते हैं हम इस्तेमाल कर पर डे कर लेते हैं, अपने बच्चों को करा लेते हैं, ये तो क्लियर हो जाएगा कि हमारे अंदर कैंसर से लड़ने की क्षमता बढ़ जाएगी, हमारा बच्चा बीमार नहीं पड़ेगा, हमारा बच्चा कैंसर में नहीं जाएगा। कल जो हम 5 लाख खर्च करेंगे आज हम पढ़ने एक डोज उसको क्यों नहीं खिला सकते। यानी जो भी मैं बातें बता रहा हूं कि इसको बीमार पड़के खाने की जरूरत नहीं है। जिस तरह हम दूध पीते हैं, चाय पीते हैं, दारू पीने वाले भाई हमारे दारू पीते होंगे, आज जरूरत आ गई है कि एक कप इस दवा को दवा नहीं समझ के, वही चाय समझ के, दूध समझ के, एक लिमिट बना के, एक पैक बना के, एक कप पानी हो, आधा गिलास पानी हो, पर डे लेना चाहिए, अपने परिवार को देना चाहिए। अब बात के दरमियान बहुत सारी बातें चलेगी, लेकिन मैं बता दूं कि सब मिला जुला के एक और दवा के बारे में बता देता हूं, वह है वॉमिनिट। आज महिलाओं की समस्या आ गई सामने, महिलाओं की समस्या यह आ गई है कि उसको और कहीं बीमारी कम लगे, ज्यादा लगे, लेकिन बच्चेदानी का बीमारी ज्यादा होता है। सूजन आना, इन्फेक्शन होना, लिकोरिया आना, महावारी अधिक होना, कम होना, पीड़ा दर्द होना, थोड़ा सा यूट्रस साइज बढ़ गया तो अल्ट्रासाउंड कहेगा कि बल्कि हो गया, डॉक्टर कहेगा कि काटो हटा दो। एक शक्ति है महिला का वो जो अनवरत कट रहा है, थोड़ी बात करती है और लोग कहते हैं कि इसको कटवा दो और हमारे एलोपैथिक चिकित्सक उसको काट हटा देते हैं। बहुत महिला को उसके बाद भी इसका निदान नहीं मिला है, उसके बाद भी उसको कोई ना कोई पीड़ा रह जाता है। अब क्या करेंगे भाई, इसके बाद क्या उपाय है? हमारे अमरदास ने ऐसा ड्रॉपिंग बनाया, एक ऐसा दवा बनाई, एक ऐसा प्रॉपर्टीज दिया जिसका नाम ऑप्टिड है, महिलाओं की जरूरत की चीज है। केवल एक्सटर्नल इस्तेमाल से, ओनली वन दवा से, केवल एक दवा एक्सटर्नल इस्तेमाल से जितने भी डिजीज बताए बच्चेदानी का, उससे आप छुटकारा 2 से 3 महीने के अंदर में पा जाएंगे और फिर पूर्णतः वह स्वस्थ हो जाएंगे। तो ऐसे ऐसे प्रोडक्ट आपके बीच में आए हैं, डिसीजन आपको लेना है कि हमको क्या लेना है, क्या न लेना है, अपने परिवार की सुरक्षा के लिए हम क्या कर सकते हैं, क्या न कर सकते हैं। भयानक भयानक बीमारी से लड़ने की क्षमता आपके पास हो गई है, बशर्ते उसको पहचानना, जानना अब आपको पड़ेगा। हम डॉक्टर से दोस्ती कम करें, अपने को डॉक्टर बनने का प्रयास करेंगे। अगर यही बात
नेगेटिव आएगी कि बिना डॉक्टर के हम कैसे बन पाएंगे, तो नतीजा है जैसे हम आज लूटते आ रहे हैं लूटते चले जाएंगे। समय था कि आलू हलुआ खाने वाले को शुगर नहीं होता था, मैं अब डॉक्टर ही बता रहा हूं कि आलू हलुआ खाने वाले डॉक्टर के पास नहीं जाते थे, उसके पास शुगर नहीं होता था, हार्ट की बीमारी नहीं होता था, गैस्ट्रिक नहीं होता था। आज वही डॉक्टर साहब मना करते हैं कि आलू हलुआ नहीं खाना है, शुगर हो गया है आपको। अब समझ में आ गई कि हम डॉक्टर साहब से सत्य की न सत्य। मेरा भोजन वही है, कल भी था आज भी है, आज मना किया जा रहा है, उस दिन हम खाते थे तो हम बीमार नहीं होते थे, हमारे पास शुगर नहीं होता था, गैस्ट्रिक नहीं होता था, आज हम नहीं खाते हैं तो शुगर है तब गैस्ट्रिक है। तो सोचना है कि हमारी भूल कहां हुई है, कहां भूल हो रही है, कहां से क्या होता है, ये सारा का जड़ मैं अभी तुरंत बता के जाऊंगा, साबित करके जाऊंगा, जिससे आप भी अपने आप में सुधार ला सकते हैं, अपने परिवार में सुधार ला सकते हैं, अपने समाज को सुधार सकते हैं। अब विशेष हमारे सर है जो विशेष बताएंगे आपको, मैं एक प्रोडक्ट के बारे में बताना चाहता हूं कि आखिर बीमारी पैदा कहां से होता है। आप भोजन तरह तरह का करते हैं, तरह तरह का भोजन करते हैं, चाहे वो मैंने बिरयानी हो या सूखी हुई रोटी हो, भोजन तो करते हैं साहब 24 घंटा में कम से कम, नहीं तो 2 से 3 बार भोजन करते हैं, उसके बावजूद भी नाश्ता पानी करते हैं, दिन भर के अंदर में अच्छा चीज मिला उसको भी डालते हैं शरीर में, बुरा मिलता है उसको भी डालते हैं, चाहे वो कड़वी हो या मीठा हो सबको डालते हैं। भोजन जो जाता है वो जाता कहां है, पूरे पेट में नहीं फैलता है, एक ब्लाडर होता है जो ग्रास नली से होके अमाशय जिसको बोलते हैं अमाशय में जाता है, वो ब्लाडर होता है, उसमें जाने के बाद भोजन भी गया पानी भी गया, वहां पे क्या होता है कि उसको कुचाई करके फंक्शन करके मॉलिक्यूल किया जाता है, जब मॉलिक्यूल होता है तो वहां से रस निकल के लीवर पे जाता है और उससे छना हुआ जो उसको क्या कहते हैं कचरा जो बच गया वो पैखाना बन के निकल जाता है। चलिए मैं कुछ जानना चाहता हूं, अब गिलास नहीं आया, अगर इस गिलास के अंदर पानी है साहब, इसमें थोड़ा सा रोटी का टुकड़ा डालू, थोड़ा सा उसमें घी डाल देता हूं, एक मिर्ची डाल देता हूं, पानी का ये पानी जो है मीठा बनेगा या तीखा, तीखा हो जाएगा। इस तरह से जितने तत्व हम खाते हैं वो अपना अपना गुण इसमें बनाएगा, इसमें दोमत तो नहीं, इसी गुण से जो टॉक्सिन तैयार होता है जिसको पॉइजन कहते हैं, पॉइजन कहते हैं, आखिर वो पॉइजन जो तैयार हुआ वो कहां जाएगा, बॉडी के अंदर। अगर वो आंत में जम गया तो आंत में जब वो सरण पैदा करेगा, सरांध निकलेगा, जैसे आपके घर के बगल में कोई गड्ढा होता है और घर का कचरा डिरिस में जमा करते हैं तो 10 दिन 20 दिन महीना दिन के बाद क्या होता है साहब, भागने लगता है, तो आप सोच सकते हैं कि वो कचरा के गंध से आपको वहां रहना मुश्किल हो जाता है, तो उसकी सफाई करते हैं। अब ये बताएं कि आपने जो इसको इस्तेमाल किया 24 घंटा खाते रहते हैं और जन्म से लेकर मरने के दिन तक खाते रहते हैं और इस आंत के अंदर इस अमाशय के अंदर में जो कचरा जमा हुआ उसको कितने लोग साफ करते हैं साहब, साफ करने का कौन सा साधन है, सर्फ साबुन का इस्तेमाल होता है, खाते हैं लोग, फिर किस तरह साफ होगा। आपकी एक लाख की गाड़ी खड़ी है सामने, 50,000 की गाड़ी खड़ी है, हर 3 महीने पे सर्विसिंग कराने का याद आपको है, रहता है, सर्विसिंग कराते हैं,
क्यों इंजन सीज कर जाए, आपकी इंजन सीज हो रही है साहब, आप यहीं से अल्सर में जा रहे हैं, गैस्ट्रिक में जा रहे हैं, गैस्ट्रिक होता है, गैस्ट्रिक अल्सर बनता है, अल्सर से कैंसर बनता है, बताइए बीमारी बाहर से आई है नहीं ना। तो आप ब्लड प्रेशर को निमंत्रण तो वहीं से देते हैं, गैस्ट्रिक बना बीपी बनेगा, अगर ये क्लियर नहीं हुआ इंजन आएगा, लीवर सूज जाएगा, लीवर मोटा हो जाएगा, लीवर पर हुआ टॉक्सिन जाएगा, लीवर को कैंसर में परिणत कर देगा, लीवर में जॉन्डिस पैदा कर देगा, हेपेटाइटिस बना देगा, कहीं बाहर से आया बीमारी नहीं ना। एकमात्र अगर आंत को क्लियर कर लिए तो आप कम से कम 100 नहीं उससे ऊपर नंबरिंग का जितना बीमारी है सबसे निजात मिल जाएगा साहब, सबसे निजात मिल जाएगा। इसलिए सबसे ज्यादा जरूरी जीवन का है अपने अंदर की सफाई करना, अपने अंदर की सफाई, अपने आंत की सफाई करना सबसे ज्यादा जरूरी है। अगर इसको बढ़िया ढंग से कर लेंगे तो कोई, अभी मैंने कहा कि डॉक्टर से मत सटिए, डॉक्टर से सटने की नौबत नहीं आएगी, नहीं आएगी, नहीं आएगी, किसी भी कारण एक माथा पिराने तक आप वहां कर नहीं जा सकते, इसलिए आपका धन भी बचेगा, जन भी बचेगा, ये आपके सोच पे डिपेंड करेगा कि हम क्या कर सकते हैं। जिस तरह आप सब मार्केट करते हैं परिवार को खिलाने के लिए, पालने के लिए, अगर उसके साथ अमलतास का दो चार प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, प्रोडक्ट को अगर क्या करते हैं, बाजार करते हैं, परचेज करते हैं, घर में रख देते हैं, भूलन भक्खर भी कोई आदमी उठेगा अगर एक कुछ खा लेगा तो घाटा नहीं करेगा साहब, उसको फायदा करेगा और निरोगता देगा। चलिए अभी आप लोगों को बहुत कुछ जानना है, इसके अलावे भी हमारे सर बहुत अच्छे ढंग से आपको फिर हेल्थ तो मैं बताया ही, और अगली मुलाकात में इससे ज्यादा भी मैं हेल्थ बताऊंगा, इवन अगर किसी की कष्ट है तो मैं जितना बता दिया आपका कष्ट लगभग यहीं से दिमाग में बैठ गया होगा कि आपको क्या करने से कष्ट दूर होगा, कोई दिखाने सुनाने की जरूरत नहीं, आपको जैसे मैं बता दिया केवल अगर अपने बैठे बैठे प्रोडक्ट का चुनाव कर लेंगे कि ये चीज बताया गया इस काम के लिए, अगर इसको हम लेके शुरू कर दें तो देखिए आपको एक सप्ताह के अंदर में रिजल्ट मिल जाएगी, वाकई में डॉक्टर की जरूरत नहीं है। ये वेल्थ के बारे में, वेल्थ के हमारे गुरु हैं, मास्टर हैं, आपके सामने हैं, जो पूरा उल्लेख भी रखेंगे कि आप वेल्थ कैसे प्राप्त कर सकते हैं। मैं तो केवल हेल्थ का मास्टर हूं, हेल्थ लेवल बता सकता हूं। चलिए मैं चलते चलते एक चीज बताता हूं, ये एक केमिकल है साहब जिससे बैक्टीरिया मारने का काम किया जाता है, ये केमिकल है जो बैक्टीरिया मारने का काम किया जाता है, आप लोग भी इसको जानते होंगे बाय नेम भी, नहीं तो मैं बता दूं, ये सबसे ज्यादा मैंने उच्च स्तर का केमिकल है जिसका नाम है बेटाडीन। आपके सामने भी मैं बताता हूं कि आप कहां बीमार होते हैं, कैसे बीमार होते हैं। देखिए मैं इसको इसमें डाल दिया, इसका साफ कलर कैसा है ना, आप भी जब खाना खाते हैं तो तरह तरह के खाना खाते और रंगीन खाना खाते हैं कि नहीं साहब, आज रसगुल्ला भी रंगीन पसंद करते हैं ना, जो अमृत का काम करता है वो भी रंगीन खाते हैं, तो अंदर में जाने के बाद आपका पानी कैसा बनता होगा। अगर मैं कोई गलत चीज बता रहा हूँ तो आप बता सकते हैं हमको, अभी जवाब दीजिए। इसी तरह आपके अंदर में जिससे ब्लड तैयार होता है वह रस पहले बनता है आपके भोजन से, आपके खाने और पीने से, आपको सोचना है कि मैं क्या खा रहा हूं क्या पी रहा हूं, और जो रस तैयार होता है आपका उसी से ब्लड बनता है। तो एक साइंटिस्ट ने कहा, संस्कृत का बहुत अच्छा लैंग्वेज है, मैं पूरा आता नहीं, रसे रक्ते शुद्धे च,
जिसका रस शुद्ध है उसका रक्त शुद्ध होगा, और जिसका रक्त शुद्ध होगा पूरा सेल शुद्ध होगा, जिसका सेल शुद्ध होगा ऑर्गेन शुद्ध होगा, जिसका ऑर्गेन शुद्ध होगा उसका सिस्टम शुद्ध होगा साहब, और जिसका सिस्टम शुद्ध होगा। ठीक है, देखिए मैं आपको बताता हूं, मैं इसकी चर्चा किया था अभी कि हमारी अमृतास में ये दिया है अमृत के रूप में, वाकई ये अमृत है, मैं कहा था ना, मैं अमृत को साबित करके मैं अपनी विराम वाणी को विराम लूंगा। लगभग 10 मिनट के बराबर होगा, डिग्री बहुत होगा तो 12 से 15 मिनट होगा, बड़ा होगा कि नहीं 10 मिनट होगा। देखिए भाई इसको इसमें डाल दिया, घड़ी देखते रहिएगा साहब, घड़ी आपकी फेल कर जाएगी हो सकता है। बेटा अमृत का कलर है या येलो अमृत का, मैंने इसलिए कलर दिखा दिया दोनों आप लोग। अगर क्या एक डोज पर डे आप मार लेंगे ले लेंगे तो आपके अंदर के गंदगी को साफ कर देगा, लेना चाहिए लेना चाहिए, अपने परिवार को पिलाना चाहिए निरोग रखने के लिए। यही जहर आपके शरीर में जब फैलता है तो ज्वाइंट पर जाता है तो ज्वाइंट पेन बनाता है, उससे भी ज्यादा मांस में जाता है तो मांस का दर्द बनाता है, अगर यूरिक एसिड का काम कर गया तो आपको गठिया बना देगा, यही जब किडनी में रुक जाएगा तो किडनी कमजोर कर देगा, किडनी की बीमारी बना देगा, किडनी फेल करा देगा, यही हार्ट पे जाएगा तो हार्ट को फेल करा देगा, यही आंत में रुक जाएगा गैस्ट्रिक बना देगा, अल्सर बना देगा, इससे पास होकर जब ब्लड में जाएगा ब्लड से सेल पड़ जाएगा तो कैंसर बना देगा साहब, कितने बीमारी का नाम जोड़िएगा बता दीजिए। यही जब हाथ का सूजन बनाएगा मोटापा बना देगा, लीवर का सूजन बना देगा मोटापा बना देगा, लीवर को फेल करा देगा, पैंक्रियाज को फेल करा देगा, आपका शुगर बन जाएगा। समझ में आ गए कि एक दवा कितनी काम करता है, यानी ऐसी चीज को बाजार अगर करते हैं तो सब बाजार करते रहिए, उसमें एक सामान ये घुसा लीजिए आपका परिवार निरोग हो जाएगा। हमारी कंपनी अभी तक लगभग 70 से 80 प्रोडक्ट लॉन्च कर चुकी है और सब एक से खान आपके खाने के मसाला तक दे दिया है कि आप बीमार नहीं हो, यानी कि हल्दी भी खाएं उसको भी साइंटिस्ट से सिद्ध किया हुआ खाइए बीमारी, कुछ भी लाए आप किचन से शुरू करते हैं और खा लेते हैं, यानी उसका जीरा का पाउडर खाएं तो साइंटिस्ट से देखा परखा हुआ, जैसे बड़े बड़े नेता लोग एक एक चीज को साइंटिस्ट से जांचा परखा हुआ चीज को ही इस्तेमाल करते हैं, उसी तरह से आप ये अमलता सारी जांच परख करके दी है, जिसमें किचन का आइटम कम से कम जो मसाला इस्तेमाल करते हैं वो टोटल मसाला भी दिया है।